ट्रेकिंग टू शिकारी देवी टेम्पल विद फ्रेंड्स। इसमें हम budhakedar से थोड़े नीचे पहुँचे। बहुत ज़्यादा थक गए इस चढ़ाई में। अब यहाँ पर थोड़ा हमने आराम किया। ये गुफा यहाँ से थोड़ा शॉर्ट है, यहाँ से जा रहे हैं अब हम अंदर से। पता नहीं अंदर शेर छोटी जगह बहुत यार। मजे मजे बैग निकालते पहले। फसू फसू नहीं हमारा बहुत ही ज़्यादा पत्थर। हर कहीं डंकार से चल रहे हैं। अब हम budhakedar तीर्थ स्थान पर पहुंच गए। यहाँ पर एक गुफा भी है, ये पारली साइड। ये हम अंदर गए। यहाँ पर नहाने से जितने भी पाप किए हैं वो खत्म हो जाते हैं। और हम भी नहा रहे हैं। हाँ, ठंडा ठंडा पानी बहुत ज़्यादा। मेरे को तो सबसे ज़्यादा ठंड लग गई। नहाया नहीं आज तक मैं ठंडे पानी से कभी नहीं। शाबाशी। budhakedar का नज़ारा यहाँ से बहुत अच्छा दिख रहा है। यहाँ भी बहुत अच्छी जगह। ये कैलाश पर्वत यहाँ से साफ दिख रहा है। शाबाशी। जन्नत। पेड़ चढ़ाई में यहाँ से मैंने पानी उठाया। बहुत ही थक गया। यहाँ पर सांसें इकट्ठा हो गई थी नीचे से ऊपर तक। अब हम पहुँचे हाथीधर के पास।
ये देखो प्योर बिल्कुल ना की तरह रिंग बनाया है, यू बिल्कुल दिख रही है। और हम हाथीधर में पहुंच चुके हैं, बस थोड़ा सा रहा है पहुंचने को। और हम आसमान की ऊंचाई में, चारों तरफ ठंडी ठंडी हवा। हाँ, बड़ी मुशक्कत है। हाँ हाँ हाँ, ठंडी हवा। पहुंच गए हम हाथीधार। ये हाथीधार में व्यू, हाथीधार व्यू। यहाँ हम रात को ठहरने के लिए टेंट लगा रहे थे। कम से कम 2 घंटे लगे टेंट लगाने को। आ ही नहीं लगाना, पहली बार लगा रहे थे। हंसी लग रही है अब इसको देख के, कैसे कैसा किया हमने था। उल्टा लगा लिया था पहले टेंट। अब रात होने वाली है और हम लकड़ी इकट्ठा करते हैं और खाना खुना बनाते हैं। अब खाना खुना बनाने की तैयारी लग गई हमारी अंदर। चिकन बना रहे थे हम। पहली बार खाया मैंने यहीं पर चिकन, खाया नहीं आज तक। कहीं भूत ना आ जाए। रात के 11 बजे। और सुबह हमने चाय डाली, जब देखा दूध हो तो उसकी तो दही बन गई थी। फिर बिना दूध की चाय बना ली और पी हमने थोड़ी थोड़ी, ज़्यादा नहीं। सुहाना मौसम।
मुंह हाथ धोए और थोड़ा आराम भी किया। थोड़ी लग गई थी शिवाई को पाँव में रात को लकड़ी से। शिकारी माता पहुंच गए। शिकारी माता पहुंच गया। लास्ट पॉइंट। हाँ, ये मंदिर 11,000 फीट हाइट पर है, बिल्कुल टॉप। जय हो माता रानी। इस तरफ माँ भद्रकाली का मंदिर है, ये पार। यहाँ बड़े कम लोग जाते हैं। शिकारी माता टेंपल में इतना घूमने को पहली बार मिला। ऐसे तो यहाँ पर काफ़ी भीड़ होती थी। बहुत ही अच्छे फ़ोटो लिए और वीडियो भी बनाई। ऐसे तो यहाँ पर बड़ी मुश्किल से फ़ोटो लेने पड़ते थे। शिकारी माता के मंदिर में जो भी मन्नत आपने मांगी होगी वो पूरी होगी। और अब हम यहाँ से घर वापसी कर रहे हैं। फिर हमें भूख भी आ गई और हमने थोड़ा नीचे जैसे मंदिर के नीचे जैसे आके मैगी बनाई और फिर खा ली। बड़ी ट्रेडिशनल प्लेटें हमारी, तगड़ा जुगाड़, बोतल को आता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। इस सीन को देख के मुझे अभी वैसी लग रही है। 2 घंटे 5 मिनट का काम 2 घंटे
लगे टेंट को बनाने को। ये बहुत यादगार रहेगा ट्रिप। पता नहीं कैसे कैसे नहीं हमने इस टेंट को किया। Liye. Thank you for watching. Please share and subscribe this channel.